हेलो प्यारे बच्चों, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। मैं लेकर आई हूँ नई नई प्यार भरी कहानियाँ। हर कहानी में छुपा है जादू, प्यार और सीख। कहानी का नाम है चिन्नू चिड़िया और जादुई पेड़। नी, आज कोई जादुई कहानी सुनाइए ना। अच्छा, आज मैं तुम्हें एक छोटी सी चिड़िया की कहानी सुनाती हूँ जिसके दिल बहुत बड़ा था। एक सुंदर से छोटे गांव में रहती थी एक प्यारी सी चिड़िया जिसका नाम था चिन्नू। चिन्नू बहुत दयालु थी। वो हमेशा सबकी मदद करती थी। उसे कुछ चमकता हुआ दिखाई दिया। अरे, ये क्या है? कितना सुंदर चमक। ये कोई साधारण बीज नहीं है। अगर इसे प्यार और दयालुता से बोओगी तो जादू होगा। सच? मैं अभी इसे लगा। चिन्नू ने उस बीज को प्यार से मिट्टी में लगाया, हर दिन पानी दिया और उसका ध्यान रखा। और फिर एक सुबह कुछ अद्भुत हुआ। वो छोटा सा बीज एक जादुई पेड़ बन गया। तभी जानवर खुशी खुशी फल खाने लगे। रुको, ये सारे फल सिर्फ मेरे हैं। कोई भी इन्हें नहीं खाएगा। अगर कोई खाएगा तो मुझसे बुरा नहीं होगा। और वो ये बोलकर सारे के सारे फल खाने लगा। उसी रात तेज तूफान आया, बारिश होने लगी, बिजली चमकने लगी और कल्लू अकेला डर गया। कोई मेरी मदद करो। कल्लू, यहाँ आ जाओ। लेकिन मैंने तो तुम्हारे साथ बुरा व्यवहार किया। अच्छाई कभी बदले में बुराई नहीं दे। अगली सुबह कल्लू बदल चुका था। मुझे माफ कर दो। अब मैं भी सबके साथ मिलकर बांटूंगा। और उस दिन के बाद सभी जानवर खुशी खुशी साथ रहने लगे। तो बच्चों, याद रखो, दयालुता सबसे बड़ा जादू है। चलो बच्चों, छोटू तो सो गया, अब आप कल भी फिर सो जाओ। मिलेंगे। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारा चैनल लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को दबाना ना भूलें।